हेलो अस्सलाम वालेकुम। आपको मैं बता देता हूँ, आपने 30,000 का बिल्ड कंप्यूटर पीसी करवाना हो, जैसे कि फ्री फायर मतलब कोई भी गेम प्ले करना चाहते हो, आई विल आपके ग्राफिक आई हो, मतलब आपके पास सिर्फ 30,000 रुपये होना चाहिए, मतलब 30,000 रुपये होना चाहिए। आप अच्छे से अच्छा पीसी बाय कर सकते हो, जिसमें आपको और एक गेम चलने को देखने को मिलेगी और एक प्रोग्राम। चीज़ के लिए हमने ये जो हमारा पीसी है, इसमें मैं आपको दिखाऊंगा मैंने कितने का कितना चीज़ लिया और ये कितने का लिया, और मदरबोर्ड, पावर सप्लाई, रैम, RDX एंड ग्राफिक कार्ड, सब कुछ की मैं डिटेल से बताने वाला हूँ। चलो स्टार्ट करते हैं। हेलो, जो मैंने ग्राफिक मदरबोर्ड यूज़ किए उसका नाम है कोराई 5 का 3rd जनरेशन का मैंने यूज़ किया मदरबोर्ड। और ये मदरबोर्ड काफ़ी इंटेलिजेंट है, मतलब उसी कंपनी के जिसका हमने रैम RDX मतलब ग्राफिक यार काफ़ी अच्छी परफॉर्म देते हैं। मेरी तो मानते हो आप, तो यही मदरबोर्ड ले, प्राइस 5,000 रुपये पर। और मदरबोर्ड के डिज़ाइन भी काफ़ी खूबसूरत है माशाल्लाह। और ये आप बाई करो, मेरे तो अंदाजे से आप 5,000 के ये बाई करो, आपको 30,000 में बिल्ड में यही अच्छा पड़ेगा। तो अगली चीज़ है TX650। मैंने पावर सप्लाई के यूज़ किए, काफ़ी इंटेलिजेंस है भाई, काफ़ी कमाल के। ये मेरी काफ़ी मतलब हेल्प कर रही है, मतलब ये ना हो तो कंप्यूटर का मज़ा नहीं है यार। ये मैंने काफ़ी बाई किए 2500 का, पर ये आप भी यही वाला लेना TX, क्योंकि 30,000 बिल्ड में यही सही होता है। और अगली बात इसकी कहूँ, हाँ, ये आपको दुकानदार ज़रूर बोलेगा कि हम 3,000 वाले, पर आपने ऐसा नहीं करना, 2500 वाला डलवा दीजिए TX650 वाला, क्योंकि इसमें होगा ये क्या नाम है, लेट गर्म होगा। और इसकी अगली खासियत, इसकी असली खासियत ये भी है कि 3 साल से पहले ख़राब कभी नहीं होगा। और ये आपके मतलब गर्म बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि कब आप पूरा दिन यूज़ करोगे 2 दिन लगातार, फिर भी गरम होने के चांस बहुत ज़्यादा कम है। तो देखिए भाई, बहुत ज़्यादा कम है, मतलब आप 3 दिन रेगुलर यूज़ करोगे, पटेगा नहीं, आपका कंप्यूटर लूज़ नहीं होएगा, आपका कंप्यूटर मतलब बिल्कुल सही ज़्यादा चलेगा। या आप 4 रेगुलर आपने इस्तेमाल किया, मतलब 1 हफ़्ता तो ये आपका ज़रूर इस्तेमाल करेगा, या फिर 1 हफ़्ते के बाद फट जाए, ये गारंटी कोई भी नहीं दे सकता। इसलिए लाजमी ट्राई करें, काफ़ी अच्छे TX650। अगली चीज़ की, तो भाई अगली चीज़ ग्राफिक कार्ड है, जो काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। जो भाई मैंने ग्राफिक कार्ड वही कंपनी का यूज़ किया है, काफ़ी होपी ग्राफिक कार्ड है यार। इसमें 4 GB ग्राफिक कार्ड है, जो आपको 5,000 का अर्किदरी से मिल जाएगा। और आप यही डालें अपनी 30,000 की बिल्ड में, क्योंकि रेड डेड रिवोल्यूशन GT5 मज़े से आपकी ऐसी हैवी ग्राफिक्स मतलब बाज़ार में देखने को मिल जाते हैं, पर इससे भी अच्छी अच्छी ग्राफिक्स होती है। पर आप यही प्ले करें, क्योंकि आपको ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म देता है। पंखे भी है इसके पास, और इसके पास एक USB और एक कॉल रीडर, और कुछ भी आप इसमें मतलब पीछे का एरिया आप देख सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं कि कुछ भी है। मैंने भी अपना पीसी बिल्ड करवाया, कब मैंने भी यही वाला ग्राफिक कार्ड यूज़ किया, क्योंकि भाई मैं अभी इसलिए कह रहा हूँ ऐसा। ये ग्राफिक कार्ड जो है काफ़ी आई है, मतलब क्या बताओ भाई, इस ग्राफिक कार्ड की कोई बात ही नहीं, अलग प्राइस होती है इसकी। और मतलब गेम गेम आपका ऐसा बजट करवाएगा, और ये ग्राफिक कार्ड आपकी बहुत हेल्प करेगा, मतलब गेम खेलने में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा। इसलिए इसका 5,000 बाय कर देना चाहिए। यूज़ में कभी मत लेना, यूज़ में काफ़ी मसले होते हैं, इसलिए फुल नया ये लेना। नेक्स्ट चीज़ की हम बात करें, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला चीज़ हमारा रैम है। यहाँ पे मैंने गेमिंग रैम बाई किया है, जो एक दाना 5,000 का था, काफ़ी अच्छा कूल था। और ये मैंने यूज़ पे लिया था, इसलिए इसकी कीमत 5,500 थी। और ये एक कार्ड मतलब 4 GB रैम, मतलब अभी 8 GB रैम, ये कुछ अलग से ही फील देगा। ये औरों के टक्कर में 16 GB के बराबर होता, इसलिए आप भी यही ट्राई कीजिए। कोसर वाला रैम जो होते काफ़ी बढ़िया रैम है यार। आप दुकानदार को यही बोलना कोसर वाला रैम डाल देना, वाले कोसर वाला कब आपके रैम डाल, क्योंकि मैं खुद दुकानदार जहाँ पर यार एक दिन वीडियो लाऊंगा इसी तरह
क्योंकि भाई आगे हम बात करते हैं भाई यही रैम आपको लेना चाहिए। इसके साथ काफ़ी मतलब रिक्वायरमेंट्स होते हैं इसमें, और भी आप ख़रीद सकते हो, पर ये कब ख़रीदना हो तो ये निकलता नटों से है और लगता तो भाई काफ़ी अच्छे आप यूज़ करें अपने कंप्यूटर बिल्ड के लिए। और मैं नेक्स्ट चीज़ की बात करता हूँ। हाँ तो भाई हम केसिंग की बात करने वाले। ये केसिंग मैंने भाई किया है मतलब 4,500 की। इसमें कोई ऐसा इफेक्ट्स तो नहीं है, फिर भी ये केसिंग काफ़ी अच्छा परफॉर्म देता है हमें, क्योंकि ये केसिंग मैंने 4,500 का बाय करवाए थे। वो तो आप अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं, या आपको 2 फ़ैन या 3 फ़ैन वाली आपको 5 या 6 या 7 का लेना पड़े तो वो मत लेना, क्योंकि उसमें पंखे ज़्यादा होते हैं, आपको काफ़ी मतलब चुर चुर की आवाज़ आती है, तंग हो जाओगे। इसलिए एक पंखे वाले लेना काफ़ी कूल होता है। 4,500 को आपको बाज़ार में यूज़ में या कार्टन पैक मतलब न्यू में भी मिल जाएगा किधर भी। केसिंग की दुकान तो और किधर कंप्यूटर वाला बिल्ट आपको हर चीज़ दिखाएगा। जो जो मैंने बताया उसके नाम बताया वही। तो आप जानते हो मैंने 1.5 GB का टीवी का RX लिया है, जो 1500 GB है। ये 5,000 का मैंने लिया है, क्योंकि 2,000 का मुझे 500 मिल रहा था, और 4,000 का मुझे 1,000 GB। फिर मैंने 5,000 का 1500 GB बाई कर लिया। और ये RX के बारे में हर कोई जानते हैं, आप जितना अपने अंदाजे से बाई करवाना चाहते हो तो करवा लो। मुझे तो अच्छा लगा इसलिए मैंने यही बाई किया। तो अगली चीज़ रोम आती है, रोम की मैं बात करता हूँ। तो भाई आगे हम रोम की बात करते हैं। रोम मैंने वाला बाई तो पहले से मतलब मदरबोर्ड में फिक्स होता है, पर मैंने एक अकेला भी लिया है, क्योंकि मदरबोर्ड में ये नहीं लगा था इसलिए मैंने बाई किया। और ये 5,000 वाले मदरबोर्ड में नहीं लगता, इसलिए मैंने ये जो बाई की 3,000 का काफ़ी अच्छा रोम है, काफ़ी अच्छा मतलब आपको रखेगा, इसलिए ये लगाओ ज़रूरी है, मतलब ये नहीं लगाया अच्छा। तो भाई इतना खर्चा आता है 30,000 के। आप या मुझ भाई कि नहीं आप कैलकुलेटर कर दे और ये बाय कर दे। और ये चीज़ें मैंने लेना जो मैंने आपको दिखाई है। ज़रूर वीडियो को सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए, प्लीज़ लाइक करें। आई विल सपोर्ट टेक्नोलॉजिकल जमाल, और इसी लेटेस्ट वीडियो में हर दिन लाता रहूँगा। ओके, अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट